الرحمن الرحیم صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. سٹوڈنٹس ہم نے بلز آف ایکسچینج کا اکاموڈیشن والا پورشن جو ہے وہ سٹارٹ کیا ہے اور ہمارا آج سیکنڈ لاسٹ کوسچن ہے جو کہ پیپر کے پوائنٹ آف ویو سے اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کوسچن نمبر 23 تھا. اگر آپ بلز آف ایکسچینج کے پیپر کو دیکھیں جو پیپر میں کوسچن آئے ہیں ان کو اگر آپ تھوڑا سا ریویو کریں تو 5-7 سالوں کے پیپر آپ اٹھائیں تو آپ کو کوسچن نمبر 23, 24 اور 25 مور دین 2 ٹائم جو ہے وہ پیپر کے اندر ملے گا. اتنا ہی امپورٹنٹ ہے اور تینوں ہی سیم کوسچن ہے. سو اگر کل کوسچن نمبر 23 میں آپ کے لیے انڈرسٹینڈنگ میں کوئی چیز رہ گئی تھی تو آج پھر سے موقع ہے, آج آپ اس کو اچھے سے سیکھیے گا. کوسچن کی سمری جو ہے وہ پڑھنے سے پہلے آپ جو ہے وہ اچھے سے تمام ویڈیوز کو پیچھے سے دیکھنا شروع کریں ون بائی ون تمام لیکچرز کو, پھر جو ہے وہ آپ کا یہ چیپٹر کلیئر ہوگا. کوسچن کی سمری کچھ یوں ہے, کہتا ہے فیصل نے ایک بل ڈرا کیا عمیر کے اوپر 5000 روپے کا اور 3 ماہ کا وہ بل تھا. جب عمیر نے وہ بل ایکسیپٹ کیا وہ فیصل کو ملا جو اس نے بل ڈسکاؤنٹ کرا لیا 4800 روپے کا. بل ڈسکاؤنٹ ہونے کے بعد ہاف پروسیڈنگ جی این ڈی اس نے بھیج دی کس کو جناب عمیر کو اور 31 مارچ 2017 کو فیصل اس قابل نہیں تھا کہ وہ بقایا پیسے بیچ سکے. سو اس نے اپنے آپ کو اس اہل بنانے کے لیے کہ میں بقایا بل کے پیسے دے سکوں اس نے ایک بل جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیا. یہاں دیکھیں سوال تھوڑا سا چینج جو ہے وہ اس طرح سے ہے کہ کل تو اس نے یہ کہا تھا کہ دوسرے بل کی مدد سے پہلا بل ادا کیا گیا, یہ اس نے صاف صاف کہہ دیا تھا. آج اس نے یہ نہیں کہا کہ دوسرے بل کی مدد سے پہلا ادا کیا, لیکن اس نے بات کو کیا کچھ اسی انداز میں ہے. کہہ رہے جب آپ اس قابل نہیں تھے کہ آپ بقایا پیسے اسے بھیج سکتے تو آپ نے باقی پیسے بھیجنے کی بجائے ایک بل ایکسیپٹ کر لیا. آپ نے کہا یار مجھ سے بل لے لو اور اس بل کی مدد سے پیسے ادا کر لینا. یہ بات اس میں یہاں پر موجود ہے. کس سٹیٹمنٹ میں میں وہ سٹیٹمنٹ پڑھتا ہوں, فیصل انیبل ٹو سینڈ دی ریمیننگ اماؤنٹ, فیصل اس قابل نہیں تھا کہ پیسے دے سکتا, ایکسیپٹ تو اس نے ایکسیپٹ کر لیا ایک بل 3600 روپے کا. تو یہ جناب یہ ہمیں سٹیٹمنٹ بتا رہی ہے کہ یہ کل والا کوسچن نہیں ہے, صرف الفاظ چینج ہے. تو کہتے ہیں جب اس نے بل ڈرا کیا پھر 3600 روپے کا تو اس نے بل ایکسیپٹ کر لیا اور پھر اس بل کو عمیر نے ڈسکاؤنٹ کرا لیا 3500 روپے کے حساب سے اور ان 3500 میں سے 900 روپے جو ہے وہ صرف بھیجا اسے فیصل کو. مقررہ تاریخ پر جو ہے وہ فیصل ادا نہیں کر سکا بل کیونکہ وہ انسالمنٹ ہو گیا. اب ہمیں انٹری واز کرنی ہے دونوں کی بک میں اور وہ کہہ رہا ہے فیصل کا اکاؤنٹ شو کرے ان بک آف عمیر. آپ نے کوسچن کرتے ہوئے یہ خیال میں رکھنا ہے کہ آپ جناب پہلے اس کی بک بنائیں گے جو انسالمنٹ نہیں ہوا اور یہاں وہ کہہ رہا ہے فیصل جو ہے وہ انسالمنٹ ہو گیا تو ہم نے عمیر کی بک بنانی ہے. ایک منٹ دوبارہ دیجیے گا, ہم نے جناب علی فیصل اکاؤنٹ ان عمیر بک, ٹھیک ہے ہم عمیر کی بک جو ہے وہ پہلے بنائیں گے. تو جناب آپ یہاں پر لکھیں گے بک آف عمیر اور دوسری طرف جو ہمارے پاس بندہ ہے وہ ہے بک آف فیصل. بک آف فیصل کوسچن نمبر ہمارا ہے 24. ہوا کیا, سب سے پہلے فیصل نے بل ڈرا کیا. جب فیصل نے بل ڈرا کیا تو جنرل انٹری جو ہے وہ پاس ہوئی, فیصل نے بل ڈرا کیا ہے تو اس کو کیونکہ بل ملا ہے لہذا اس کے لیے بل ایسٹ ہے, ایسٹ میں اضافہ ہوا تو ڈیبٹ. ہم اس بات کا پہلے ذکر کر چکے ہیں جو شخص بل ڈرا کرتا ہے اس کے لیے وہ بل ایسٹ ہوتا ہے, ایسٹ میں اضافہ ڈیبٹ. بل ایکسیپٹ کس نے کیا, عمیر نے, تو عمیر کو کریڈٹ کیا جائے گا. عمیر کو کیوں کریڈٹ کیا گیا, کیونکہ فیصل نے بل ڈرا کیا ہے, فیصل کے لیے جو بل ہے وہ تو ایسٹ ہے 5000 روپے کا اور یہ بل ادھار اس کے اس سے لیا ہوا ہے تو وہ بندہ جو ہے وہ فیصل کے لیے لائبلٹی بن گیا, لائبلٹی میں اضافہ کریڈٹ. ایکسیپٹنس ریسیو فرام عمیر, عمیر لکھے گا میں نے بل ایکسیپٹ کیا ہے, جب میں نے بل ایکسیپٹ کیا تو انٹری پاس ہوئی فیصل اکاؤنٹ ڈیبٹ اور بل پیبل اکاؤنٹ کریڈٹ, کیونکہ جو شخص بل کو ایکسیپٹ کرتا ہے اس کے لیے وہ بل لائبلٹی ہوتا ہے, لائبلٹی میں اضافہ ہو تو اسے کریڈٹ کیا جاتا ہے اور فیصل جو ہے وہ لائبلٹی, فیصل جو ہے وہ اب آپ کا ایسٹ بن چکا ہے
आपने उसको मिल दिया है, कल को उसने आपको सारे पैसे देने हैं, तो आपने इस बिल के पैसे अदा कर सकने हैं। तो ये जनाब इसने बिल ड्रॉ करने की एंट्री एक्सेप्ट करने की और उसने ड्रॉ करने की, उसने बिल ड्रॉ करने के बाद बिल को डिस्काउंट करवा लिया। जब बिल डिस्काउंट हुआ तो जनरल एंट्री पास होगी, जनाब ये एंट्री पास करेगा, मैंने बिल डिस्काउंट करवाया, डिस्काउंट करवाने से मुझे पैसा मिला, पैसा मेरा एसेट, एसेट में इजाफा डेबिट, और कुछ पैसे मुझे नहीं मिले वो डिस्काउंट है, डिस्काउंट एक्सपेंस, एक्सपेंस में इजाफा डेबिट, और ये बिल जो एसेट था अब ये एसेट नहीं रहा, एसेट में कमी हो गई तो क्रेडिट, क्योंकि जो बंदा बिल डिस्काउंट करवाता है उसको बदले में पैसे मिलते हैं। 4800 रुपया बैंक से मिला, बैंक एसेट मान गया, 200 रुपया नहीं मिला, डिस्काउंट एक्सपेंस है, एक्सपेंस में इजाफा डेबिट, और यहाँ ये 5000 का बिल आपका एसेट था, अब ये आपका एसेट नहीं रहा, एसेट में कमी क्रेडिट। इसमें कोई एंट्री पास नहीं करनी क्योंकि बिल इसी ने ड्रॉ किया। बिल ड्रॉ करने के बाद डिस्काउंट हुआ, और डिस्काउंट हुआ के हाफ प्रोसीड उसको भेज दी। हाफ प्रोसीड भेजने का मतलब है आधे पैसे पे बैंक ने भी भेज दिए और आधे जो है वो डिस्काउंट भी भेज दिया। किसको भेजा? उमेर को। उमेर को आप यहाँ कह रहे थे कि मेरे लिए लायबिलिटी है क्योंकि हमने उससे बिल लिया है, तो आपने जब उसको थोड़े से पैसे भेज दिए तो आपकी लायबिलिटी में कमी हो गई। लायबिलिटी में कमी हो तो हम उसको डेबिट करते हैं, तो मेयर अकाउंट डेबिट, और क्रेडिट किसको किया जाएगा? हमने बैंक में से पैसे भेजे हैं, बैंक एसेट था, एसेट में कमी हो गई क्रेडिट, कुछ डिस्काउंट भी भेजा, डिस्काउंट हमारे लिए एक्सपेंस था, एक्सपेंस में कमी हुई तो वो भी क्रेडिट। अमाउंट कितनी जनाब? हाफ प्रोसीड का मतलब है 200 रुपया डिस्काउंट का था, डिस्काउंट में से 100 चला गया, 4848 रुपया जो है वो बैंक का था उसमें से 2400 रुपया चला गया, और 2500 से टोटल जो है वो हमारी ये जनरल एंट्री पास हो जाएगी बिल पैसे इसको भेजने की। इसको जब पैसे मिल गए इसने एंट्री पास करनी है कि जनाब मैं डेबिट करूंगा किसको? बैंक को। क्यों? क्योंकि मुझे पैसा मिला है, पैसा मेरा एसेट है, एसेट में इजाफा हो गया डेबिट, बैंक को डेबिट किया, डिस्काउंट मिला, डिस्काउंट इसका एक्सपेंस है, एक्सपेंस में इजाफा डेबिट, और इसको किसने भेजा है? फैसल ने। ये कह रहा था मैंने फैसल को बिल दिया है, तो अब जो है वो फैसल मेरे लिए पहले एसेट था, अब एसेट में कमी हो चुकी है। कितनी कमी हुई है? वो जनाब 2500 रुपए से फैसल जो है वो एसेट में कमी हो गई, 2400 रुपया आपको बिल उसका मिल गया, और 100 रुपया जो है वो डिस्काउंट का। तो यहाँ ये हो गई बिल को ड्रॉ करने की एंट्री, और सॉरी इसके प्रोसीड भेजने की, और इससे प्रोसीड रिसीव की, आधे पैसे आधा डिस्काउंट रिसीव किया, इसकी एंट्री भी हो गई। उसके बाद इसने जो है वो से कहा यार तुमने मुझे 2500 रुपया तो भेज दिया है, मुझे बाकी पैसे भी भेजो ताकि मैं ये जो बिल मेरे लिए लायबिलिटी है इसके पैसे अदा कर सकूं। वो कहता है यार मेरे पास तो पैसे है नहीं है। इसने कहा तो इसने बेटा ये कहा कि मुझे जो है वो बकाया पैसे दे दो। वो कहते मेरे पास पैसे नहीं है। तो हमने कहा जनाब फिर अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं तो हम तुम्हारे ऊपर जो है वो एक बिल ड्रॉ करते हैं। हाँ हमने उसके ऊपर अब बिल ड्रॉ किया। जब हमने बिल ड्रॉ किया एंट्री पास हुई बिल रिसीवेबल अकाउंट डेबिट क्योंकि एसेट में इजाफा हो गया डेबिट। 3600 रुपए का हमने उसके ऊपर बिल ड्रॉ किया। किसके ऊपर जनाब? हमने बिल ड्रॉ किया फैसल के ऊपर। तो फैसल को हमने क्रेडिट कर लेना है क्योंकि हम बिल ड्रॉ कर रहे हैं तो वो जो है वो हमारी अब लायबिलिटी बन रहा है। कुछ हद तक लायबिलिटी है, अदरवाइज हमने क्योंकि पहले उससे पैसे लेने थे तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे एसेट में कमी हुई है। फैसल यहाँ एसेट था उसने 2500 दिया बाकी उसने देने थे, बाकी लेने के लिए हमने इसके ऊपर बिल ड्रॉ किया तो फैसल जो है वो हमने उसे क्रेडिट कर दिया क्योंकि एसेट में कमी हो रही। जनाब ये हमने इसके ऊपर बिल ड्रॉ किया। बिल ड्रॉ करने के बाद हमने इस बिल को डिस्काउंट करवाया। जब हमने इस बिल को डिस्काउंट करवाया तो एंट्री पास हुई बैंक अकाउंट डेबिट क्योंकि बैंक एसेट है, एसेट में इजाफा होता हम उसको डेबिट करते हैं। कुछ पैसे हमें नहीं मिले, जो पैसे नहीं मिले वो डिस्काउंट है, डिस्काउंट एक्सपेंस है, एक्सपेंस में इजाफा हुआ तो हमने उसे डेबिट कर दिया। और ये बिल जो हमके हमारा एसेट था अब ये हमारा एसेट नहीं रहा, एसेट में कमी हुई तो क्रेडिट। हमने जनाब कितने पैसे जो है वो बैंक से ले लिए? हमने बैंक से लिए 3500 रुपया, 100 रुपया हमारा डिस्काउंट है, और ये बिल जो कि हमारा एसेट था अब एसेट नहीं रहा, एसेट में कमी क्रेडिट। जब हमने ये बिल डिस्काउंट करवा लिया तो फिर हमने इस डिस्काउंट शुदा अमाउंट में से 900 रुपया सिर्फ उसको भेजा है, और 900 रुपया भेजने से पहले ये जो बिल आपकी लायबिलिटी था बिल पेएबल आपने इस बिल को अदा करना है। जब आपने इस बिल को अदा किया बिल पेएबल जो कि आपकी लायबिलिटी है लायबिलिटी में कमी हुई, लायबिलिटी में कमी होता हम उसको
डेबिट करते हैं, 5000 से डेबिट कर दिया और हमारे लिए कैश जो है वो एसेट था, एसेट में कमी हुई तो हम उसको क्रेडिट कर चुके हैं, हमने ये वाला बिल जो हमारी लायबिलिटी था इसको अदा करके खत्म कर दिया और खत्म करने के बाद 900 रुपया उसको भेजा। जब हमने उसको 900 रुपया भेजा तो साथ में डिस्काउंट भी भेज रहे हैं, तो एंट्री पास होनी है फैसल अकाउंट डेबिट, उसको बैंक से पैसे भेजे, बैंक एसेट, एसेट में कमी क्रेडिट, कुछ पैसे जो है नहीं भेजे और डिस्काउंट सॉरी कुछ हमने साथ में डिस्काउंट भी भेजा, डिस्काउंट एक्सपेंस, एक्सपेंस में कमी क्रेडिट। कितने पैसे हमने भेजे भाई? हमने उसे भेजे 900 और यहीं से कल भी सवाल चेंज हो गया था कि डिस्काउंट कितना भेजा, ये हमने मालूम करना है। डिस्काउंट का पता कैसे चलेगा ये देखिएगा जरा भाई, हमने उससे कितने पैसे लेने थे? जवाब है 5000 रुपया। हमने उसे कितने ले लिए? 2500 रुपया। बाकी कितने रहते थे? 2500। तो ये जो 2500 बाकी रहता है वो और 900 हमने उसे मजीद भेजा। अब हमने उसकी तरफ कितने पैसे टोटल भेज दिए हुए जो उसे लेने हैं? वो है 3400 रुपया। इस 3400 रुपए को दूसरे बिल के डिस्काउंट के साथ मल्टीप्लाई करना है और दूसरे बिल का डिस्काउंट जो है वो 100 रुपया और इसको डिवाइड करना है दूसरे बिल की डिस्काउंट के बाद वाली अमाउंट के साथ जो कि 3500 रुपया। तो ये जनाब जो आपका डिस्काउंट आ रहा है कितना? 97। ये डिस्काउंट जो है ये हमने यहां पर लिखना है 97 और 997 रुपए से हमने जनरल एंट्री पास कर दी। ये बोलेगा मुझे पैसे मिले हैं तो जनाब मैंने जो है वो सॉरी इसने पहले बिल उसने ड्रॉ किया था ना, इसने एक्सेप्ट किया तो पहले ये बिल को एक्सेप्ट करने के भी एंट्री पास करेगा। जब बिल एक्सेप्ट होगा तो ये एंट्री पास करेगा उमेर अकाउंट डेबिट और बिल एक्सेप्ट किया है तो बिल पेएबल लायबिलिटी, लायबिलिटी में इजाफा क्रेडिट, कितने से? 3600 रुपए से बिल जो है वो ड्रॉ हो गया। फिर उसने बिल डिस्काउंट करवा के तो इसको 900 रुपया भेजा है, इसने बोला मेरे पास बैंक आया 900 रुपया और मुझे डिस्काउंट भी मिला है वो कितना? 97। किसने भेजा? उमेर ने, तो इसने उमेर को क्रेडिट करना है कितने से? 900 तो 97 रुपए से। फिर अब इसके ऊपर जो बिल लायबिलिटी है वो ये वाला बिल है जो इसके ऊपर लायबिलिटी है, बिल पेएबल कितने से? 3600 रुपए से। इस बिल के पैसे अदा करने हैं लेकिन जब मुकर्रर तारीख आई तो वो पैसे अदा नहीं कर सका, बिल जो है वो डिसअनुल हो गया। जब बिल डिसअनुल हुआ तो जनरल एंट्री क्या पास होगी ये देखिएगा जनाब। ये इसके लिए बिल लायबिलिटी था लेकिन अब ये बिल इसकी लायबिलिटी नहीं रहा, लायबिलिटी में कमी हुई तो डेबिट कितने से? 3600 रुपए से। और क्रेडिट किसको किया जाएगा जनाब अली? क्रेडिट किया जाएगा वो उमेर जो है वो इसकी दोबारा लायबिलिटी बन देगा तो उसको जो है वो क्रेडिट कर दिया गया कितने से? 3600 रुपए से जो है वो बिल उमेर लायबिलिटी के तौर पे क्रेडिट और बिल जो कि लायबिलिटी था अब लायबिलिटी नहीं रहा तो वो इंसॉल्वेंट होने के बाद डिसॉल्वेंट है और ये बोलेगा कि मुझे जो है वो अब बैंक को मैंने पैसे देने हैं क्योंकि बिल बैंक से डिस्काउंट मैंने करवाया हुआ था। तो जब बिल बैंक से डिस्काउंट हुआ बैंक पैसे उसके पास लेने गया, उसने पैसे नहीं दिए तो पैसे तो हमें देने पड़ेंगे, लिहाजा बैंक हमारी लायबिलिटी बन गया 3600 रुपए से और हमने अपना एसेट जो है वो फैसल को बना लिया वो कितने से जनाब? वो भी 3600 रुपए से, बिल डिसअनुल हो चुका है। हमने जब हिसाब किताब किया तो पता चला हमें कितने पैसे जो है वो उससे मिल रहे हैं। उसके लिए मेरे भाई हमें एक अकाउंट बनाना है, ये मैं रेस कर रहा हूँ बच्चों, जो हमने अभी डिस्काउंट जो है वो कैलकुलेट किया तो हमने जनाबे अली जरा देखिएगा एक मिनट जी बेटा। हाँ हम लोग जो है वो क्या करेंगे, हमने ये लेस कर रहे हैं और उसका अकाउंट बनाएंगे। हम किसका अकाउंट बनाएंगे? हमने अकाउंट बनाना है जो शख्स इंसॉल्वेंट हुआ है। इंसॉल्वेंट कौन हुआ है जनाब? इंसॉल्वेंट हुआ है फैसल, तो हमने फैसल का अकाउंट बनाना है। बच्चों हो सकता है आपको यहाँ पर स्क्रीन से नजर ना आ रहा हो कि यहाँ ऊपर क्या लिखा है, तो ये फैसल अकाउंट हम बनाने जा रहे हैं। कहां से बनाएंगे? उमेर की बुक में से। सबसे पहले उमेर की बुक में फैसल जो है वो डेबिट हुआ, हम इसको डेबिट करेंगे। किसकी वजह से? बिल पेएबल की वजह से।
उसके बाद फैसल क्रेडिट हुआ, हम फैसल को क्रेडिट करेंगे किसकी वजह से, बैंक और डिस्काउंट की वजह से, बैंक की वजह से 2400, डिस्काउंट की वजह से 100, टोटल जो है वो फैसल 2500 से क्रेडिट हो गया। उसके बाद मजीद बात बढ़ाए तो फैसल फिर से क्रेडिट हुआ 3600 से, किसकी वजह से, बिल रिसीवेबल की वजह से। फिर जनाब फैसल जो है वो डेबिट हुआ कितने से, 997 रुपए से, किसकी वजह से, बैंक और डिस्काउंट की वजह से, बैंक है 900, डिस्काउंट है 97, तो 997 से। उसके बाद फैसल फिर से डेबिट हुआ कितने से, 3600 रुपए से, किसकी वजह से, बैंक की वजह से। अब जनाब हमने टोटल करना है और टोटल करके हमने देखना बड़ी साइड जो है वो यही वाली है जो आपके आ गया 9597। इसमें से ये दो चीजें माइनस की तो क्या जवाब आया, 3497 में से हमें कितने पैसे मिल चुके हैं, वो उसने नीचे बताया कितने परसेंट मिले हैं, 40%। तो 3497 का 40% है 1398.8। तो जनाब हमें जितने पैसे मिले हैं 1398.9 है, तो हम 98.9 करने की बजाय 99 ही कर लेते हैं। तो अब जनाब आप 3497 में से 1399 रुपए निकाल दें तो आपके पास जो है वो बैड डेट होगा 2098। तो इनको प्लस किया जाएगा तो यही बनना है। अब आप देखें फैसल अकाउंट क्रेडिट हुआ किसकी वजह से, कैश और बैड डेट की वजह से। तो फाइनल एंट्री पास की जाएगी कि फैसल अकाउंट क्रेडिट हो गया किसकी वजह से, कैश और बैड डेट्स की वजह से। स्पेलिंग आप लोगों ने मुकम्मल लिखने हैं। तो ये जनाब अली हमारा और उसका अकाउंट सेटल हो चुका है, 1399 हमें पैसे मिले और 2098 पैसे नहीं मिले। और यहाँ ये बोलेगा कि मैं कुछ पैसे दे सका और कुछ नहीं दे सका, जो नहीं दे सका उसकी एंट्री पास होगी और जो दे दिए वो भी। और किसको दिए, उमेर को, उमेर जो है वो लाइबिलिटी था तो लाइबिलिटी में कमी हो गई तो उसको डेबिट कर दिया। और जनाब कैश पे किया, कैश एसेट, एसेट में कमी क्रेडिट, जो पैसे नहीं दे सका वो डेफिशिएंसी के तौर पे क्रेडिट। और अमाउंट जो है वो वही लिखी जाएगी कितने जनाब, 3497 और 1399 ये लिखा जाएगा और साथ में 2098। ये जनाब हमारा इसका अकाउंट जो है वो मुकम्मल हो चुका है। और यहाँ पर ही आपने यही अमाउंट लिखनी है 3497। ये जनाब आपका क्वेश्चन था, इसमें को थोड़ी सी डिस्टॉर्शन हुई कुछ जो है वो टेक्निकल इशू की वजह से, तो होप्स हो कि आपको फिर भी जो है वो क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। जहां से क्वेश्चन में कोई इशू हो आप जो है वो दोबारा से क्वेश्चन को देखिएगा। आप तो आप बताइए ऑफिशियल के साथ जुड़े रहें।